हाय वंदे मातरम फ्रेंड्स, कॉम्प्लेक्स नंबर के सेशन में आगे बढ़ रहे हैं। फर्स्ट सम मोर जेड इज इक्वल टू जेड प्लस वन प्लस टू आई, देन व्हाट इज द वैल्यू ऑफ जेड। वी कैन अज्यूम दैट जेड इज इक्वल टू एक्स प्लस आई वाई, सो आई एम पुटिंग द वैल्यू एक्स प्लस आई वाई प्लस वन प्लस टू वाई। मोर जेड मीन्स अंडर रूट रियल पार्ट स्क्वायर दैट इज एक्स स्क्वायर प्लस इमेजिनरी पार्ट स्क्वायर दैट इज वाई स्क्वायर। और यहाँ पे अगर मैं रियल पार्ट लिखूँ तो एक्स प्लस वन एंड रियल इट इज आई y plus 2. So now we can compare directly real part. यहाँ पे imaginary part है ही नहीं, so you can compare it as 0. So x square plus y square square root is equal to x plus 1 and imaginary part 0 means y plus 2 is equal to 0. So you can say that y equal to minus 2. Put the value here and we get the value of x also. So easy. X square plus y square. I'm doing two things. First thing, putting the value of y, and second thing, making it square. So यहाँ पे it's x plus 1 square. So this is x square plus 4 x square plus 2x plus 1. X square is cut from both the side. So 2x is equal to in the side of 1. So that is 3. 4 minus 1, 3. So x equal to 3 by 2. So z is equal to 3 by 2 plus, minus 2i. That is the value of z. Next one, again we are assuming z is equal to x plus y plus 1, x plus iy plus 2 plus 2i. Here, real part is this 2, so real part square, x plus 1 whole square plus imaginary part square, matlab ki multiple of I. Coefficient of I, that is y square. Here x plus 2 I y plus 2. Now compare again real part and imaginary part. So this is your real part. Both are same, sirf thoda delta change hai, that's it. So I can do yahan pe square root hai, so real part square mein kar deti hu, so square root nikal jayega. Second thing, ये फिर से हो जाएगा आपका इक्वल टू जीरो, सो वाई इक्वल टू माइनस टू. ओके, सो वाई इज इक्वल टू, वी गेट माइनस टू हियर. पुट द वैल्यू हियर, दैट इज फोर एक्स प्लस टू फोर स्क्वायर. जस्ट मेक इट स्क्वायर. ओके, सो एक्स स्क्वायर इज गोइंग टू बी कट. फोर फोर इज गोइंग टू बी कट. Change the side of 2, so 1 is equal to 4x minus 2x, so 2x equal to 1, so x equal to 1 by 2, so value of z, you can say 1 by 2 minus 2y, okay? Going on the next sum, argument of z minus 1 is equal to argument of z plus 3i. Again, put the value here. Of z x plus i1 minus 1 argument x plus iy plus 3i. Now I am making the real part together and imaginary part together. X yaha pe in this two terms you have 3 and y I is common. Okay guys, what is argument z? Yes, we know that cos theta is equal to x by r, sin theta is equal to y by r, and using that we find the value of theta. But if you are going to combine this, this is your x, y, and this is your r, under root x square plus y square. So I can directly say tan theta is equal to y by x, or theta equal to tan inverse y by x. So what is here? Y means what? Y means what? Multiple of coefficient of imaginary part, and x is a coefficient of real part. मतलब कि directly real part. Y means आपका coefficient of I. Okay. तो यहाँ पे I can write tan inverse. This is your imaginary part, and this is your constant, यानी कि real part. Here tan inverse is equal to y plus 3 by x. Now, in 12th standard, we already did this, कि अगर दोनों tan inverse में है, you can reduce the term,
ओके tan inverse कैन बी कैंसल्ड, ओके इनवर्स फॉर्मूला को यूज करके. सो यहाँ पे डायरेक्टली वी कैन राइट दिस व्हाट वी वांट, ऑपोजिट ऑफ दिस, रेसिप्रोकल ऑफ दिस, सॉरी नॉट ऑपोजिट, रेसिप्रोकल ऑफ दिस. सो दिस इज योर आंसर, x अपॉन y प्लस 3. ओके सो दिस इज योर सम नंबर 3. फॉर नेक्स्ट सम, इफ रियल पार्ट, अगेन इफ रियल पार्ट ऑफ z बार प्लस 2 अपॉन z बार माइनस 1 इज 4, आई एम डायरेक्टली राइटिंग इन अ मैथमेटिकल फॉर्म, इट इज गिवन टू यू. इफ रियल पार्ट ऑफ z बार प्लस 2 अपॉन z बार माइनस 1 इज 4, देन फाइंड द लोकस ऑफ z. लोकस फाइंड करना है गाइज, मतलब कि हमें पाथ फाइंड करना है. द पाथ ऑन योर पॉइंट्स x एंड y इज ट्रैवलिंग. ओके फर्स्ट ऑफ ऑल रियल पार्ट का यूज करने से पहले, रियल पार्ट इज दिस, सो उससे पहले तो x बार है. सो इफ योर z इज इक्वल टू x प्लस आई वाई, देन z बार इज इक्वल टू x माइनस आई वाई प्लस 2 x माइनस आई वाई माइनस 1. अब मुझे पहले तो इसको सिंप्लीफाई करना पड़ेगा, x प्लस 2 माइनस आई वाई, हियर x माइनस 1 माइनस आई वाई, बोलिए मल्टीप्लाई करें, इसका इनवर्स करें. सो फॉर दैट आई हैव 2 मल्टीप्लाई, और डायरेक्टली अगर समझ में आ रहा है तो रियल पार्ट स्क्वायर प्लस इमेजिनरी पार्ट स्क्वायर, और ऊपर जाएगा इसका कॉन्जुगेट z बार अपॉन मोर z स्क्वायर, दैट इज अवर फॉर्मूला. ओके और अगर कॉन्जुगेट से मल्टीप्लाई करने में समझ में आता है सो डू दैट. ओके यहाँ पे अब मैं मुझे रियल पार्ट चाहिए, सो अब मैं डायरेक्टली सोचूंगी व्हाट इज माय रियल पार्ट कैन बी. तो नीचे का तो डिनोमिनेटर दैट इज कांस्टेंट टर्म हो गया, तो वो तो रियल पार्ट में ही जाएगा डेफिनेटली. अब यहाँ पे देखिए इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे, सो वी डोंट हैव अ टर्म ऑफ i, तो आई कैन राइट इट इन अ रियल पार्ट. अब इसका इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो हियर दैट इज i, इन दोनों में भी दैट इज i. यहाँ पे इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो वी गेट माइनस आई स्क्वायर वाई स्क्वायर. फर्स्ट टर्म एंड लास्ट टर्म विल बी योर रियल पार्ट अगर प्रॉपरली अरेंज किया हुआ है तो. ओके तो माइनस आई स्क्वायर वाई स्क्वायर, तो ये माइनस आई स्क्वायर मीन्स प्लस 1, माइनस आई स्क्वायर मीन्स प्लस 1, या फिर आई स्क्वायर इक्वल टू माइनस 1 पुट करो, सो दैट इज माइनस माइनस प्लस. सो वी हैव दिस रियल पार्ट इज इक्वल टू 4. बस जस्ट सॉल्व इट, ये हो जाएगा आपका एक्स स्क्वायर माइनस एक्स प्लस 2x, सो दैट इज प्लस एक्स माइनस 2 प्लस वाई स्क्वायर इज इक्वल टू 4 इंटू इसका एक्सपांशन एंड प्लस वाई स्क्वायर. ओके सो एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर प्लस एक्स माइनस 2 4 एक्स स्क्वायर प्लस 4 वाई स्क्वायर, इन दोनों को कर दिया माइनस 8x प्लस 4. ओके सो चेंज द साइड ऑफ ऑल दिस, 4x square minus x square, so that is 3x square, 4y square minus y square, so plus 3y square, this is minus 9x and this will be plus 6 equal to 0. X square and y square ke coefficients are same, okay, so this generates a circle, so means your locus is circle, jo x and y ka jo path hai, on which they are traveling, okay, that is circle, okay, that is you can say circle, okay. Chali, next two sums le rahi hu on the spatial theorem, the Mourier's theorem, the Mourier's theorem. Usse pehle main theorem aapko thoda sa yaad karwa deti hu, what is the spatial in that theorem. So if you have cos theta plus I sin theta whole raised to n, then your power is going to multiply with theta. Lekin hume perfect format chahiye, cos theta plus I sin theta raised to n. Yahan pe plus 2 minus 2 ya phir koi bhi constant term is not needed. Yahan pe bilkul bhi nahi chahiye. So if there is a constant term, so you have to
First of all, reduce it. Okay. Take the sum on that. If a equal to cos pi 4 pi by 3 plus I sin 4 pi by 3. Yes, abhi to format lag raha hai. Let's see. Then find 1 plus a. Dekhiye, ab constant dal diya hai wahan pe, to pehle to constant ko hatao. And guys, your answer is minus 1 raised to n 2 ki power mein, upon 2 raised to ki power mein hai. Matlab ye power as it is रहनी चाहिए. प्लस समथिंग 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 इज हैपनिंग हियर. ये फाइंड करना है. सो चलिए स्टार्ट करते हैं. वन प्लस ए मीन्स कॉस एन सॉरी 4 पाई बाई 3 प्लस आई साइन 4 पाई बाई 3 बाई 2 होल रेस टू 3 है. गाइज अब ये तो वर्क नहीं करेगा यहाँ पे. सो मैं क्या कर रही हूँ, आई एम यूजिंग ट्रिगोनोमेट्री हियर. 1 प्लस कॉस 2 थीटा That is, yes, 2 cos square theta. 2 cos square theta मतलब जो angle है, that is half. अब देखिए, एक benefit ये भी मिल जाएगा कि I have a value of 2 pi by 3. Plus, यहाँ पे भी I am using sin 2 theta. 2 sin theta into cos theta. Whole by 2 raised to 3 है. चलिए, यहाँ से मुझे बहुत सारे benefits मिल रहे हैं. कैसे? एक तो देखिए 2 ऊपर नीचे कट हो जाएगा. सेकेंड थिंग, मेरी वैल्यू कन्वर्ट हो गई इंटू 2 पाई बाय 3. सो दैट इज ऑल्सो अ बेनिफिट बिकॉज वी हैव द वैल्यू ऑफ 2 पाई बाय 3. चलिए, सो पहले तो 2 कॉमन निकालते हैं. 2 कट हो जाएगा. कॉस 2 पाई बाय 3 पर कॉमन निकाल सकते हैं हम. व्हाट वी लेफ्ट विथ कॉस 2 पाई बाय 3 आई साइन 2 पाई बाय 3 होल रेज टू 3 है. अब देखिए इसकी वैल्यू है हमारे पास 2 पाई बाय 3. यस, इट इज मतलब कॉस पाई माइनस पाई बाय 3. कॉस पाई माइनस थीटा, दिस इज योर पॉइंट ए डैश. तो जाएगा आपका सेकेंड क्वाड्रेंट में माइनस कॉस पाई बाय 3, दैट इज माइनस 1 बाई 2. देखिए आंसर भी हमें चाहिए. अब मैं सेपरेट कर दूँ पावर को तो माइनस 1 अपॉन 2 रेज टू 3 है. ओके, और यहाँ पे तो पावर के लिए हम ये यूज ही कर सकते हैं. सो कॉस क्या हो जाएगा, 2 इंटू 3n पाई बाय 3. नाउ आई एम रिमूविंग दिस. प्लस आई साइन 2 इंटू 3n पाई बाय 3. वाओ, 3 इज गोइंग टू बी कट. वंडरफुल. माइनस 1 रेज टू 3n अपॉन 2 रेज टू 3n. Here cos 2n pi. Wow. Cos 2n pi means, guys, all the multiples of 2 pi, your point A, always your point A. तो A पे cos की value है 1, sin की value है 0. So your answer is, here it is 1 and here it is 0 I. So your answer is minus 1 raised to 3n upon 2 raised to 3n. Done. And this is it. This is it. Chal, next one. Again, the sum based on the formula, same formula, alpha and beta. देखिए formula direct हम use नहीं करेंगे, पहले उसके format में लाना पड़ेगा. अगर direct use कर लिया तो क्या बात है, direct अगर use कर लिया तो इसमें तो क्या बात है, हम कुछ नया करें ना. If alpha and beta are the roots of equation x square minus 2x plus 2 equal to 0, then find the value of alpha raised to n plus beta raised to n. Okay, so सबसे पहले तो इसके roots find करने पड़ेंगे. Let's do it. X square minus 2x plus 2 equal to 0. Okay, I cannot factorize it directly, so I am taking a equal to 1, b equal to minus 2, c equal to 2. Then x is equal to minus b plus or minus root d. So x हो जाएगा minus b plus or minus root d upon 2a. तो I am putting the value here, 2 plus or minus root d. Root d क्या होगा guys, b square minus 4ac, मतलब 4a minus 4 into 2, that is 8. अब ये वाला मेरा negative है, so complex number जाएगा. Obviously complex number कर रहे हैं हम. So x is equal to 2 प्लस और माइनस, अंदर 4i
माइनस फोर आई माइनस फोर होगा आपका डी इज इक्वल टू माइनस फोर होगा सो आई कैन राइट फोर आई स्क्वायर सो उसका स्क्वायर रूट निकलेगा दैट इज टू आई ओके बाय टू यस वंडरफुल आई हैव टू फैक्टर्स टू रूट्स दैट इज प्लस और वन प्लस और माइनस आई सो वन इज योर अल्फा सेकेंड इज योर बीटा टेक एनी वन एनीथिंग अब क्या करना है गाइज अल्फा रेस टू एन प्लस बीटा रेस टू एन वन प्लस आई रेस टू एन वन माइनस आई रेस टू एन अभी तो मुझे कुछ नहीं लग रहा है मैं कुछ भी नहीं कर सकती राइट तो इसके लिए एक काम करते हैं लेट्स डू वन थिंग रूट टू से मल्टीप्लाई एंड डिवाइड कर दो कौन से नंबर से मल्टीप्लाई एंड डिवाइड करना है मैम ये तो बता दो तो यहाँ पे दिस इज योर ए दिस इज योर बी यस यू नो वेरी वेल आर क्या होता है अंडर रूट ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर यही वर्क किया था हमने ट्रिगोनोमेट्री में भी यही वर्क किया था हम ट्रिगोनोमेट्री में भी एफ थीटा इज इक्वल टू ए कॉस थीटा प्लस बी साइन थीटा तो ए एंड बी हो गए यहाँ पे है आपका वन एंड प्लस आई वन माइनस आई ओके तो एंगल कहाँ पे सेट होगा रूट टू पे भी होगा ऑब्वियसली सो रूट टू यहाँ पे भी करना पड़ेगा सो दोनों में से रूट टू की पावर एन मैं कॉमन निकाल रही हूँ व्हाट वी लेफ्ट विद दिस यू कैन पुट कॉस फाइव बाई फोर प्लस आई साइन फाइव बाई फोर यहाँ पे क्या होगा गाइज यहाँ पे फाइव बाई फोर डजेंट वर्क यस फाइव बाई फोर डजेंट वर्क एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव है ओके चलिए कोई बात नहीं कर लेते हैं cos pi by 4 minus I sin pi by 4 okay n power है दोनों की और this is going to be common निकाल दिया है हमने तो देखिए format मेरा set हो गया है format मेरा definitely that is already set तो अब मैं क्या करूँगी हाँ यहाँ पे problem है ना यहाँ पे problem है तो यहाँ पे पहले set करना पड़ेगा रूट टू रेस टू एन फॉर्मेट के लिए बीच में मिडल में आई वॉन्ट प्लस ओके तो कॉस कहाँ पे पॉजिटिव है जहाँ पे साइन नेगेटिव है यस दैट इज अ फोर्थ क्वाड्रेंट तो फोर्थ क्वाड्रेंट के लिए मैं ऐसा लिख सकती हूँ कॉस माइनस फाइव बाई फोर कॉस इज पॉजिटिव एंड साइन इज नेगेटिव तो मैंने क्या कर लिया देखिए कॉस फाइव माइनस फाइव बाई फोर फोर्थ क्वाड्रेंट कॉस पॉजिटिव है सो वन बाई रूट टू साइन नेगेटिव है सो माइनस वन बाई रूट टू ओके सेटल डाउन नाउ जस्ट डू यहाँ पे n by 2 because root 2 is 1 by 2 sorry यहाँ पे square नहीं है that is n power so using this formula we got cos n pi by 4 plus I sin n pi by 4 plus cos minus n pi by 4 plus I sin minus n pi by 4 अब जैसे कि we know very well what is we know कि cos is a even function so it doesn't mean anything cos minus theta is equal to cos theta so 2 raised to n by 2 as it is ये हो जाएगा double and this 2 are going to be cut as sin minus theta is equal to okay cos minus theta is equal to cos theta and sin minus theta is equal to minus sin theta सो ये हो जाएंगे डबल एंड दिस टू आर गोइंग टू बी कट सो दिस इज योर आंसर एन पाई बाई फोर है यस एन पाई बाई फोर है तो वैल्यू तो मैं रख नहीं सकती अगर एन की वैल्यू कुछ भी गिवन होगी तो रख सकते हैं सो योर आंसर्स आर इन द फॉर्म टू रेस टू ओके तो टू रेस टू हो जाएगा एन बाई टू प्लस वन या फिर लिख सकते हैं एन बाई टू एन प्लस टू बाई टू into cos n pi by 4 and this is your answer guys agar n ki value given hai you can put here okay 10 12 anything given to you okay agar even power hogi to cut ho jayega to pura answer ho jayega aapka 0 because cos pi by 2 0 aur agar odd power hai so you can convert okay lekin power choti nahi hogi power is going to be big नहीं तो फिर आप इसको ही एक्सपांड कर लोगे ऐसे ही ओके तो पावर थोड़ी सी बिग हो सकती है सो दिस इज इट आज के लिए इतना ही फिर से मिलेंगे विथ न्यू सम्स तब तक के लिए बाय वंदे मातरम